नमस्कार, मैं गिरीश श्रृंगारी। यदि आपके फेफड़ों में कफ जमा रहता है, कमजोरी रहती है, आपकी नोज़ ड्राई रहती है, घबराहट रहती है, तो नित्य नासिका में 2-2 बूंद सरसों का तेल डालें इस तरह से, या इसको हथेली पे रख के भी ऐसे करके और उंगली से लगा सकते हैं इस तरह से। और सुबह शाम गरारे करें, गर्म पानी पिएं। और अनुलोम विलोम प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, उद्गीत प्राणायाम, ये तीनों प्राणायाम करें, आपको निश्चित लाभ होगा। धन्यवाद।